डिमांड है वो बहुत जेन्युइन है। हम सीधा एक चीज कह रहे हैं कि हम ना आपको ये कह रहे कि वैकेंसी बढ़ा दो, वो आपसे होगा नहीं। हम ये नहीं कह रहे कि आप प्राइवेटाइजेशन करो, जो मर्जी करो। हम कह रहे हैं जितनी वैकेंसी निकाल रहे हैं उस पे आप फीस 100 रुपए की जगह 1000 रुपए लो बच्चों से, लेकिन एक भी पेपर लीक नहीं होना चाहिए और ना ही एक भी बच्चे के ऊपर हाथ मिसमैनेजमेंट नहीं होनी इस बार अगर हाथ मिसमैनेज नहीं होना तो गलत हो जाएगा, क्योंकि बच्चे पीटे जा रहे हैं। सेंटर्स में बच्चे माउस और कीपैड के लिए रोने लग रहे हैं। वहाँ पे पेन कलम इन चीजों के लिए लड़ाई नहीं होगी। आप फीस बढ़ाइए लेकिन पेपर टाइमली कंडक्ट करा दीजिए और अच्छे से कंडक्ट करा दीजिए। पेपर अच्छे से कंडक्ट कराओ, वरना पेपर ही मत लो।